हेलो गाइस। तो मैं अभी कहाँ जा रही हूँ? देखिए मैं अपने कंपाउंड पे घूम रही हूँ। बाहर दुनिया खा दे ये चावल आही तो पामा। तो यहाँ पे अभी हम दोनों मिल के सफा करने वाला है। Ay papa po mui chama na bi ko pa na hi to bi ko ti do e chama simbo ko yom bo kha da hi do e cha green la ma e cha gum chi sa cha la aya sa na do dan la ma mui ana pa hi ana pa ba pa yon che ala to ma chi khan che ma chu lo yon che तो अभी हम दोनों ये सफा करने आए हैं। तो देखो ये जंगल को साफ करके छोटा सा किचन गार्डन बनेगा। हम ऊपर में भी है बना के रखा है। बट यहाँ पे ये जो कुछ देख रहे हैं ये कुछ खाने वाला है। और पपीता ऐसे फेंका था, पपीता भी निकला हुआ है। तो मिलते हैं ब्रेक के बाद।